students, we are seeing class 7 science unit number 2. What is it? Biology chapter number 8, wind, storm and cyclones. Okay, in this lesson we are going to focus on these 3 events which are related with air. एयर से रिलेटेड ये 3 इवेंट्स है, विंड, स्टॉर्म और साइक्लोन। ये तीनों इवेंट्स के बारे में हम क्या करने वाले हैं, इस लेसन के अंदर स्टडी करने वाले हैं। ओके, ये तीनों क्या है, इसमें जो पहला पार्ट है विंड, इट इज ए नेचुरल फेनोमेनन और प्रोसेस विच ऑकर्स इन आवर सराउंडिंग बिकॉज ऑफ वन प्रॉपर्टी ऑफ एयर, जो हम देखने वाले हैं। स्टॉर्म और साइक्लोन, ये दो जो है दे आर कॉल्ड एज डिजास्टर्स। ओके, दीज आर नेचुरल डिजास्टर्स। नेचुरल डिजास्टर्स मतलब ऐसे इवेंट्स जो नेचर में होते हैं और जिनके वजह से बहुत सारा हार्म नेचर को पहुंचता है, ह्यूमन बीइंग्स को पहुंचता है, उसमें जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स है उनको ये क्या करता है, किसी न किसी तरह से हार्म करता है। ओके, और ये दो जो प्रोसेसेस है वो एयर की प्रॉपर्टीज के ऊपर क्या करता है, डिपेंड करता है। ठीक है, तो ये तीनों को देखने से पहले वी आर गोइंग टू डिस्कस सम ऑफ द प्रॉपर्टीज ऑफ एयर। देखो एयर क्या है, एयर की प्रॉपर्टीज हम क्या करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं। वी आर गोइंग टू डिस्कस सम ऑफ द प्रॉपर्टीज ऑफ एयर। सबसे पहले व्हाट इज द मीनिंग ऑफ एयर? एयर इज ए मिक्सचर ऑफ गैसेस। एयर इज ए मिक्सचर ऑफ गैसेस। एयर क्या है? एयर इज ए मिक्सचर ऑफ gases. There are different gases which are mixed and air is formed. What are these gases? Some of the gases you can say oxygen is there, oxygen is there, nitrogen is there. मैं symbol लिख रही हूँ उनके सबके, हाँ, I am writing the symbols of them. Oxygen is there, nitrogen is there, carbon dioxide is there, helium है, neon है, इसके अलावा there is some amount of water vapor, there is some amount of water vapor and dust particles, dust particles है। ये सारे substances के combination से, ये सारे substances के combination से क्या बनती है, एयर बनती है। ठीक है, अभी आपने कभी किसी बलून को एयर से भरा है क्या? एक कोई बलून जिसमें आपने एयर भरी हो? अगर नहीं है, अगर आपके पास अभी भी है, आप क्या कर सकते हैं, करके देख सकते हैं। इससे रिलेटेड कुछ जो एक्टिविटीज है ना, इसके वीडियोस में आपको क्या करने वाली हूँ, ग्रुप के ऊपर सेंड करने वाली हूँ। अभी हम लेसन के फॉर्म में उसको क्या करते हैं, पहले देख लेते हैं। कोई भी बलून लो, उसको ब्लो करो। जब आप बलून को ब्लो करोगे ना, यू विल ऑब्जर्व दैट द बलून विल ब्लो इक्वली इन ऑल डायरेक्शन। थोड़ा सा ब्लो करोगे, छोटा सर्कल बनेगा, स्फीयर बनेगा। जैसे जैसे हवा उसमें भरते जाओगे, उसका शेप कैसे रहेगा, शेप नहीं चेंज होगा, शेप स्फेरिकल ही रहेगा उसका। ऐसे होता है क्या बलून का, कि मतलब मैंने बलून में हवा भरने की कोशिश की है, इधर के साइड में बहुत भर गया है, इधर के साइड में थोड़ी सी हवा भरी, ऐसे होता है क्या? नहीं, ऐसे नहीं होता है। बलून सारे डायरेक्शन में यूनिफॉर्मली भरा जाता है। ये क्यों होता है? ये इसलिए होता है बिकॉज ऑफ वन प्रॉपर्टी ऑफ एयर। एयर की एक इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टी है, वो प्रॉपर्टी की वजह से ये होता है। व्हाट इज द प्रॉपर्टी? एयर एक्सर्ट प्रेशर, एयर एक्सर्ट प्रेशर ऑन दी वॉल्स ऑफ कंटेनर। जिसमें आपने एयर को भरा है उसके वॉल्स पे ये क्या करता है, वॉल्स ऑफ कंटेनर। एयर जिस बर्तन में, जिस चीज में आपने भरी है, अभी मैं यहाँ पे खड़ी हूँ, मेरे सर के ऊपर जितनी भी एयर प्रेजेंट होगी, ये एयर क्या करती है, हमारे सर के ऊपर प्रेशर एक्सर्ट करती है, बराबर है ना। एट द सेम टाइम अगर मैं किसी बॉक्स के अंदर एयर को भरा सकूँ, दिस इज ए बॉक्स है ना, बॉक्स के अंदर जो एयर प्रेजेंट है वो एयर क्या करती है, कंटिन्यूअस, उसको एयर को हमेशा एक्सपांड होना होता है। ये प्रॉपर्टी आप ध्यान में रखो। एयर कहीं पे भी रखी है ना आपने, एयर को हमेशा क्या होता है, एयर को हमेशा एक्सपांड होना होता है।
एयर हमेशा ट्राई करती है एयर के पार्टिकल्स एक दूसरे से दूर जाने का, और ये चक्कर में जिस बर्तन में, जिस कंटेनर में आपने एयर को रखा होगा, इट ऑलवेज एक्सर्ट ए प्रेशर ऑन द वॉल ऑफ कंटेनर। कंटेनर की वॉल पे ये हमेशा सारे डायरेक्शन में क्या करती है, प्रेशर एक्सर्ट करती है। ठीक है, दिस इज द important property of air. What is it? Air exert pressure on the wall of container. You can also write that air exert pressure on surrounding. On surrounding. Air क्या करता है, surrounding में प्रेशर एक्सर्ट करता है। एयर क्या करता है, सराउंडिंग में प्रेशर एक्सर्ट करता है, और प्रेशर एक्सर्ट करने की वजह से अपनी आजू बाजू में अलग अलग क्या होती है, एक्टिविटीज होती है। ओके, सो दिस इज रिलेटेड टू व्हाट, एयर प्रेशर। दिस इज रिलेटेड टू एयर प्रेशर। फॉर एग्जाम्पल कंसिडर करो ये चीजें अर्थ है, अर्थ के ऊपर यहाँ पे कोई खड़ा है, एक बंदा यहाँ पे खड़ा है, ठीक है, इसके ऊपर एटमॉस्फेयर कहाँ तक है, ऊपर तक है, जहां तक एग्जॉस्फियर स्टार्ट नहीं होता वहां तक इसके ऊपर क्या है, एयर है। ये पूरी की पूरी एयर जो ये पर्सन के सर के ऊपर खड़ी है, ये पूरी की पूरी एयर क्या करती है, ये पर्सन के ऊपर प्रेशर एक्सर्ट करती है। एंड द प्रेशर एक्सर्टेड बाय एयर इज टर्म्ड एज एटमॉस्फेरिक प्रेशर। ओके, दिस प्रेशर इज कॉल्ड एज व्हाट, दिस प्रेशर इज कॉल्ड एज एटमॉस्फेरिक प्रेशर। जो प्रेशर एक्सर्ट होता है किसकी वजह से, एयर की वजह से, उसके प्रेशर को हम बोलते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर। ठीक है, ओके, लेट अस सी वन एक्टिविटी रिलेटेड टू एयर। टेक ए कैन, इट इज मेड अप ऑफ टिन। फॉर एग्जाम्पल टिन की बनी हुई एक कैन लो, उसको वाटर से हाफ जो पोर्शन है उसका, उसको वाटर से भरो। जैसे पेप्सी, कोका कोला, इसकी कैन्स मिलती है ना, वो उनमें से कोई भी कैन आप क्या कर सकते हो, ले सकते हो। इफ यू आर नॉट हैविंग ए कैन, देन यू कैन ऑल्सो टेक ए प्लास्टिक बॉटल। जो बिस्लरी की बॉटल्स अपने पास आती है ना, यू कैन डू दिस एक्सपेरिमेंट विद दैट बॉटल ऑल्सो। टेक ए बॉटल, हाफ फिल। अभी बॉटल लोगे तो उसको आप ये नहीं कर सकते, हीट नहीं कर सकते। एक कैन है, कैन को क्या करो, आपको उसको fill it half with water, then place it on a stand and heat it. Heat the can till the water starts boiling. Boil, जब तक water boil नहीं होता है तब तक आपको इसको क्या करना है, हीट करना है। Heat the can until the water start boiling. When the water boils, at that time stop heating. At that time stop heating and put a lid. जो आपका टिन का कैन है उसके ऊपर आपको क्या करना है, लीड, ढक्कन उसके ऊपर रखना है। ओके, फर्स्ट स्टेप। आफ्टर दैट keep the can aside and pour cold water on it. After that keep the can aside and pour cold water. उसके ऊपर बहुत चिल, फ्रीज में रखी हुई जो बॉटल है ना, चिल्ड वाटर, वो उसके ऊपर क्या करो, पोर करो। यू विल ऑब्जर्व दैट द शेप ऑफ कैन विल गेट चेंज्ड। आपकी जो कैन है वो चिपक जाएगी, उसका शेप जो है वो क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। क्यों होगा? अगर आपके पास बिस्लरी की बोतल है तो आप इस तरह से कर सकते हो। एक बिस्लरी की बोतल लो, एक कंटेनर में गरम गरम पानी को बॉईल करो। गरम गरम पानी लो नहीं, पानी को बॉईल करो, बिल्कुल बॉइल्ड वाटर कैन के अंदर, जो आपकी बोतल है बोतल के अंदर थोड़े हाफ फील्ड भरो, उसको ढक्कन लगा लो, और ये जो बोतल है ये आपको बिल्कुल चिल्ड वाटर के अंदर क्या करनी है, डुबोनी है। जैसे ही बोतल चिल्ड वाटर में, बिल्कुल बहुत ठंडे पानी में आप डालोगे ना, उसका शेप चेंज हो जाएगा। इट विल गेट डिफॉर्म। इसका शेप क्या हो गया, चेंज हो गया। ये शेप चेंज क्यों हो गया, इसका रीजन क्या बता सकते हो आप? इसका रीजन ये है कि आपका जो वाटर था इतने रीजन में, ऊपर के रीजन में क्या थी, एयर है। एयर एक्सपांड्स ऑन हीटिंग,
एक्सपांड्स ऑन हीटिंग। हीट किया आपने, उसके अंदर जितनी भी एयर प्रेजेंट थी, इतने रीजन में जितनी भी एयर प्रेजेंट थी वो एक्सपांड हो गई। एक्सपांड होने की वजह से वो क्या करेगी, ज्यादा प्रेशर कैन के ऊपर एक्सर्ट करेगी। आफ्टर कूलिंग, कूल किया आपने एयर को, आफ्टर कूलिंग एयर इज कंप्रेस्ड। कूल करने के बाद में एयर क्या हो जाती है, कंप्रेस हो जाती है, एयर कंप्रेस हो जाएगी। तो एयर जब कंप्रेस होती है ना, तो अभी ये यहाँ पे ज्यादा प्रेशर एक्सर्ट हो रहा था इसके वॉल के ऊपर। कंप्रेस होने की वजह से एयर का वॉल्यूम पहले इतना था, अभी वो कंप्रेस होके कम हो गया। वॉल्यूम कम हो गया तो उसका प्रेशर भी क्या होगा, कम होगा। मतलब ऐसे इमेजिन करें ना कि इतने रीजन में तो पानी है, इतने रीजन में एयर पहले पूरी जगह ऑक्यूपाई की थी, अब उसका वॉल्यूम क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। वो कंप्रेस हो जाएगी तो आजू बाजू में वैक्यूम प्रोड्यूस होगा ना, स्पेस प्रोड्यूस होगी, उसकी वजह से वो क्या हो जाएगा, वहां से पिचक जाएगा, तो कैन का शेप क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। ओके, सो दिस एक्टिविटी एक्सप्लेन्स अस दैट एयर एक्सपांड्स ऑन हीटिंग and after cooling the air is compressed. After cooling what happens to air? Air is compressed. अभी यहाँ पे देखो सिचुएशन आपके बुक में दिखाई हुई डायग्राम, यहाँ पे कंटेनर है, उसको हीट किया, उसके बाद में उसके ऊपर कोल्ड वाटर पोर किया। कोल्ड वाटर पोर करने के बाद में कंटेनर का शेप क्या हो गया, चेंज हो गया। इट इंडिकेट्स दैट एयर कंप्रेस आफ्टर हीटिंग। ओके, एयर कंप्रेस आफ्टर हीटिंग, ये चीज हमने यहाँ पे देखी। ठीक है, अभी नेक्स्ट देखो, एयर के ऊपर इफेक्ट होता है। नेक्स्ट चीज देखो, प्रॉपर्टी ऑफ एयर, एयर इज हीटेड बाय सनलाइट and becomes hot. जब एयर को आप गर्म करते हो तो वो गर्म, मतलब एयर जब सनलाइट उसके ऊपर गिरता है, सनलाइट के साथ में जब वो लैंड के कांटेक्ट में आती है तो लैंड गर्म है, तो उसके ऊपर की एयर हो जाती है गर्म। ये गर्म हवा जो है ये एक्सपांड होती है, एक्सपांड होने की वजह से वो बनती है लाइट वेटेड, और लाइट वेटेड होने की वजह से वो एयर क्या जाती है, ऊपर राइज होती है। एयर इज हीटेड बाय सनलाइट एंड बिकम्स हॉट। हॉट एयर इज लाइटर देन कोल्ड एयर। हॉट एयर कैसी होती है, लाइटर होती है कोल्ड एयर से। हॉट एयर इज लाइटर देन कोल्ड एयर, देयरफॉर हॉट एयर rises up. Hot air rises up. Hot air कैसी होती है, उसका क्या बोलते हैं, उसका वॉल्यूम ज्यादा होती है, उसकी वजह से वो लाइटर हो जाती है ना। वही अमाउंट था, अभी उसने ज्यादा स्पेस ऑक्यूपाई की तो उसकी डेंसिटी कम हो जाती है। हॉट एयर बिकम्स लाइटर एंड हॉट एयर राइजेस अप। हॉट एयर राइजेस अप। तो भी इसके ऊपर देखो एक प्रॉपर्टी डिपेंड है। सपोज मैंने ये रीजन कंसिडर किया, सपोज यहाँ की एयर हॉट है और यहाँ की एयर कोल्ड है। इमेजिन करो यहाँ की एयर हॉट है, यहाँ की एयर कोल्ड है। हॉट एयर है तो हॉट एयर कहाँ जाएंगी, ऊपर जाएंगी। हॉट एयर कहाँ जाएंगी, ऊपर जाएंगी। यहाँ पे जितनी एयर प्रेजेंट थी वो एयर ऊपर गई। अभी एयर जब ऊपर जाती है, इसका मतलब ये पर्टिकुलर रीजन पे जो प्रेशर था वो प्रेशर क्या होता है, रिड्यूस हो जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रही हूँ, ध्यान से सुनो। व्हेन देयर इज हॉट वेयर इट मूव्स अप, तो ये पॉइंट पे एयर प्रेशर क्या होता है, एयर प्रेशर रिड्यूस होता है, डिक्रीज होता है। यहाँ पे एयर प्रेशर डिक्रीज होता है, यहाँ पे कोल्ड एयर है, कोल्ड एयर हेवी होती है, देयरफॉर यहाँ पे एयर प्रेशर कैसे होता है, एयर प्रेशर मोर होता है। दो पॉइंट्स है, वहां पे एयर प्रेशर की वैल्यू कैसी है, अलग अलग है। तो ये एयर प्रेशर की अलग अलग वैल्यू की वजह से देखो, अभी ये दो प्लेसेस है, यहाँ पे प्रेशर कम है, यहाँ पे प्रेशर ज्यादा है। और एयर की प्रॉपर्टी है इट मेंटेन इक्वल प्रेशर। इक्वल प्रेशर मेंटेन करना इज द प्रॉपर्टी ऑफ एयर। इसकी वजह से क्या होगा,
जहां पे प्रेशर ज्यादा है वहां से जहां पे प्रेशर कम है उस डायरेक्शन में एयर क्या होती है, मूव होती है। ओके, एयर मूव्स फ्रॉम हाई प्रेशर टू लो प्रेशर। एयर मूव्स फ्रॉम हाई प्रेशर टू लो प्रेशर, और ये जो मूविंग एयर है, एयर हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की डायरेक्शन में मूव होती है। एंड मूविंग एयर, व्हाट इज इट? इट इज कॉल्ड एज विंड। मूविंग एयर इज कॉल्ड विंड। और वहां पे क्या प्रोड्यूस होती है, विंड प्रोड्यूस होती है, वहां पे प्रोड्यूस होती है विंड। ओके, सो दिस इज अनदर प्रॉपर्टी ऑफ एयर। एयर becomes hot, it becomes lighter, it rises up. There is a creation of pressure difference between 2 points, and to balance this pressure difference, air flows from higher pressure to lower pressure, and there is formation of wind. उसे हम क्या बोलते हैं, wind बोलते हैं, that is called as wind। इसे आप सी ब्रीज और लैंड ब्रीज भी बोलते हैं। सी ब्रीज, लैंड ब्रीज पता है ना, किस वजह से प्रोड्यूस होते हैं? बिकॉज ऑफ दिस प्रॉपर्टी ऑफ एयर, बिकॉज ऑफ दिस प्रॉपर्टी ऑफ एयर। आज के लिए इतना काफी है, बाकी का हम क्या करेंगे नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे।